राउंड के बाद सबसे आगे हैं चिको और सुपर स्पीडो। नंबर 2 पे है तोड़। नंबर 3 पर एक साथ है रॉकेट और अल्टी पल्टी। सन सिटी में आयोजित इस सुपरकार की रेस में सन सिटी का मेयर और अपने मम्मी का प्यारा दुलारा बच्चा आपका स्वागत करता है। इस रेस में भाग लेंगी दुनिया की 5 बेहतरीन सुपरकार्स। जीतने वाली सुपरकार को दुनिया की सबसे बेस्ट सुपरकार घोषित किया जाएगा। तो क्या आप तैयार हैं? तो सबसे पहले अपनी सुपरकार लेकर आ रहे हैं चिको। क्या तुम श्योर हो कि तुम्हें और सुपर स्पीडो को इस रेस में हिस्सा नहीं लेना है? हाँ मेयर अंकल, सुपर स्पीडो और मेरी जोड़ी का काम है लोगों की मदद करना, रॉन्ग को राइट का सबक सिखाना, ना कि रेस जीतना। तुम्हारे विचार तो बहुत अच्छे हैं किको। वन वर्ड में कहे तो अमेजिंग। बहुत ही ज्यादा अमेजिंग। कुछ खा लेता हूँ। ठीक है कीको, अगर यही तुम्हारा फैसला है तो मैं इस फैसले की कदर करता हूँ। हाँ तो आपके सामने सबसे पहले अपनी सुपरकार लेकर आ रहे हैं सन सिटी से टेम्पो अन्ना। टेम्पो अन्ना का 3 प्यार सच्चे, मेरा टाउन, मेरा ड्रेस और मेरा बच्चे। आज देखो मेरा बच्चे भी सुजाता कैसा सारा सुपर कार का चुट्टी करता। ट्रैक 2 पर आ रही सुपरकार अल्टी पल्टी। जो अपने नाम की तरह पलट भी सकती है और पलट भी। वाह, ये कार के बड़े चक्कों की वजह से ये सीधी भी चल सकती है और उल्टी भी, कभी स्किड नहीं करेगी। इसी बात पर मैं एक कुकी अल्टी पल्टी करके खा लेता हूँ। अयो मेरा बच्चे। सॉरी, जानबूझकर नहीं किया, एक्सीडेंट था। मेरी अल्टी पल्टी कार आउट ऑफ कंट्रोल हो गई थी। ये एक्सीडेंट नहीं, चाल थी, अपने कंपटीशन को रेस से बाहर कर देगी। कोई बात नहीं, एक्सीडेंट्स हो सकते हैं। अब आपके सामने आ रही है सुपरकार उछल कूद। वाओ, ये सुपर कार तो उछल सकती है। 2 वर्ड्स में सुपर कूल। लेकिन ये सुपर कार भी आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है, बहुत ज्यादा आउट ऑफ कंट्रोल। हमारी चबाई हुई चिंगम हम ही पर चिपकाओगे? जो टेक्निक हमने टेम्पो अन्ना की कार को नुकसान पहुंचाने के लिए की थी वो हम पर ही लगाओगे? नाम नाना। अयो मेरा बच्ची। अरे भैया माफ कर दो, गलती से मिस्टेक हो गई। एक्सीडेंट था जो जानबूझकर कर दिया था। ये ड्राइवर ने तो अभी से रॉन्ग करना स्टार्ट कर दिया। 1 वर्ड में इसे कहते हैं चीटिंग। ये एक्सीडेंट्स कुछ ज्यादा ही हो रहे हैं, बाप रे बाप। अब आपके सामने आ रही है सुपरकार रॉकेट। सारा टायर चला गया। अब भी सुजाता दौड़ेगा कैसे? ओह डियर, आई एम सॉरी, ये एक एक्सीडेंट था जो जानबूझकर किया। और अब आखिरी सुपरकार है
इसे बीच में खड़ा नहीं रहना चाहिए था। एक्सीडेंट हो गया, क्या करें क्या करें। मैं जानता हूं कि आप लोग ये एक्सीडेंट्स जानबूझकर कर रहे हो, मगर इस रेस के नियम अनुसार हम एक्सीडेंट्स के लिए किसी को भी जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते। ऑन योर मार्क, गेट सेट, गो। सारी सुपरकार्स तेजी से निकलती हुई सिवाय टेम्पो अन्ना के। मम्मी, पहली बार राइड रेस शुरू होने से पहले ही रॉक के सामने हार गया। कीको, तुमने कहा था ना कि सुपर स्पीडो का इस्तेमाल किसी को बचाने के लिए करोगे, रेस के लिए नहीं। तो आज अच्छे को बचाने का समय आ गया है। हाँ कीको, वो लोग बुरे हैं, बहुत ही बुरे। किको और सुपर स्पीडो के रहते रॉन्ग कभी राइट से नहीं जीत सकता। अल्टी पल्टी से, उछल कूद से, रॉकेट से, तोड़ फोड़ से सबसे बदला लेगा रे मेरा कीको। रफ्तार पे रफ्तार R7 से निकली सुपर स्पीडो कार। अब है सन सिटी की ओर से किको और सुपर स्पीडो। गो कीको गो, गो सुपर स्पीडो गो। Yo Kiko, आया बड़ी सुपर स्पीडो, करने आया परेशानी दूर। क्या तुम Kiko बताओ, मस्ती करनी है या दुश्मनों से कुश्ती? सुपर स्पीडो, सामने चलने वाली सुपर कार्स ने ये रेस जीतने के लिए बहुत रॉन्ग हरकतें की हैं। उन्हें सबक सिखाने के लिए हमें ये रेस जीतनी होगी। ओके कीको, इनकी सजा यही होगी कि हम उड़कर ये रेस जीते। नहीं सुपर स्पीडो, जमीन की रेस पर आसमान में उड़ना चीटिंग होगी और हम चीटिंग कभी नहीं करेंगे। जमीन की रेस में उन्हें जमीन पर ही हराएंगे। एक एक करके सुपरकार्स इस रेसिंग ट्रैक से बाहर जाएंगी। बाहर अलग अलग राउंड्स में अलग अलग मुश्किलों का सामना करके जो सुपरकार सबसे पहले उस फिनिशिंग लाइन को पार करेगी वो सुपरकार बनेगी दुनिया की सबसे बेस्ट सुपरकार। हा हा हा। सुपर स्पीडो, लगाओ फॉर्मूला नंबर 88। Okay dude, applying formula number 88 right away. Yo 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 bro, ready steady go go. Kiko जीतेंगे हम रेस, देखो अब तो मेरी पेस। रॉकेट हो या अल्टी पल्टी करेंगे हम ना कोई गलती। तोड़ फोड़ बाजू हाट रास्ता छोड़। सबसे की शान बढ़ाना तुम सबको है आज हराना। रेडी स्टेडी गो गो, सबको पीछे छोड़ दो। ओह डियर, इस हर्डल को क्रॉस करना तो वेरी डिफिकल्ट। अरे भैया, क्यों हो गई ना सिट्टी पिट्टी गुल? अरे देखो कैसे उछल कूद करके निकल जाता हूँ। अरे भैया, लाल झंडी आ गई है, इसका मतलब समझते हो ना, हम रेस से बाहर हो गए हैं। और इस तरह सुपरकार उछल कूद इस रेस से बाहर। ओह डियर, मैं कैसे क्रॉस करूं? सुपर स्पीडो, यहाँ 4 बड़े रॉक्स अलग अलग स्पीड में घूम रहे हैं।
इन्हें क्रॉस करने के लिए हमें लगाना होगा फॉर्मूला नंबर 61। ओके बड़ी, फॉर्मूला नंबर 61 एक्टिवेटिंग। पत्थरों से बचने के लिए तो बहुत टैलेंट चाहिए जो मुझ में नहीं है, लेकिन मेरे पास दिमाग है। और मेरे दिमाग में एक इविल प्लान है। तोड़फोड़ सुपरकार इन पत्थरों को तोड़कर निकल जाएगी और फिर मैं उसके पीछे निकल जाऊंगा। ओह डियर। फर्स्ट राउंड के बाद सबसे आगे है चिको और सुपर स्पीडो। नंबर 2 पे है तोड़फोड़, नंबर 3 पर एक साथ है रॉकेट और अल्टी पल्टी। लेकिन अब राउंड 2 इससे भी ज्यादा खतरनाक और मुश्किल होगा। पता नहीं किको और सुपर स्पीडो मुश्किलों का सामना कैसे करेंगे। घबराओ मत, किको और सुपर स्पीडो हर मुश्किल को पार करेंगे। ये ब्रिजेस तो बहुत खतरनाक है। पता नहीं चल रहा है कि कौन सा ब्रिज किससे कब जुड़ रहा है। सुपर स्पीडो, कई बार बड़ी से बड़ी मुश्किल का सलूशन बड़ा आसान होता है। इन ब्रिजेस का भी ऐसा ही है। जो ब्रिजेस क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहे हैं वो एक के बाद एक जुड़ रहे हैं, और जो एंटी क्लॉकवाइज में घूम रहे हैं उनके बीच कोई कनेक्शन नहीं हो रहा। चलो इसे पार करते हैं। इस खाई को कैसे पार करूं? ओह डियर, इतनी स्किल तो मेरे पास नहीं है, मगर मेरे पास लोमड़ी का दिमाग है। अभी उस तोड़फोड़ सुपरकार के सिस्टम को हैक करता हूँ और उसे इस रिमोट से चलाता हूँ। अरे ये मेरी सुपर कार अपने आप कैसे चल रही है? ये मुड़ कैसे रही है? इसे मैंने अपने कंट्रोल में कर लिया है। अब देखो मैं क्या करता हूँ। ओह डियर। और इस तरह सुपरकार तोड़फोड़ भी रेस से बाहर। मजा आ गया, बहुत अच्छा। अब सबसे आगे है किको और सुपर स्पीडो, दूसरे नंबर पर है सुपरकार अल्टी पल्टी और लास्ट है सुपरकार रॉकेट। राउंड 3 का बोर्ड लगा हुआ है, मगर सामने तो सिर्फ खुला मैदान है। क्या हुआ सुपर स्पीडो? मैं हिल नहीं पा रहा हूँ क्योंकि हम जमीन पर नहीं दलदल में फंसे हैं। क्या? ओह, सामने तो दलदल है। इसे तो मैं यूं चुटकियों में पार कर लूंगा। ओह डियर, थैंक यू अल्टी पल्टी, लेकिन अब मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत नहीं है। बाय बाय अल्टी पल्टी।
बाय बाय माय डियर कंपेटिटर्स। अल्टी पल्टी तो आउट हो गया और सुपर स्पीडो भी अब थोड़ी देर में आउट हो जाएगा। मैं फर्स्ट आ गया। ये रेस तब तक खत्म नहीं हो सकती जब तक रॉन्ग राइट से हार नहीं जाता। सुपर स्पीडो इस दलदल में जो सीधा खड़ा है वो सीधे ही अंदर जाएगा, जैसे वो अल्टी पल्टी कार। हमें अगर इस दलदल से निकलना है तो फॉर्मूला नंबर 81 लगाना होगा। यस डूड, व्हील्स को टेढ़ा करके यहाँ से निकलते हैं। आराम से सुपर कार चलाऊंगा, अब कोई जल्दी नहीं है। ओह डियर। तुमने कछुए और खरगोश की कहानी सुनी थी? खरगोश भी आराम करते रह गया और जीती हुई रेस हार गया। वही कहानी अब तुम्हारे साथ रिपीट होगी। बाय बाय, राइट रॉन्ग को हराने जा रहा है। सुपर स्पीड तो ला लोगे, मगर मुझसे लोमड़ी का दिमाग कहाँ से लाओगे? अभी इस कार को हैक करता हूँ और इसे रेस से बाहर करता हूँ। रॉकेट कार वाला रेसर हमारे सिस्टम को हैक करने की कोशिश कर रहा है। यो डूड, क्या मैं इसका सिस्टम हैक कर दूं? नहीं सुपर स्पीडो, अगर हम भी उसका सिस्टम हैक करेंगे तो राइट और रॉन्ग में फर्क क्या रह जाएगा? अगर अंकल को सजा नहीं दे सकते तो क्यों ना थोड़ा सा मजा ही ले ले। सुपर स्पीडो हैक क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि सुपर स्पीडो का सिस्टम हैकिंग प्रूफ है। तुम्हारी गलत हरकत के लिए एक छोटी सी सजा, अगली बार बड़ी सजा मिलेगी। बाय बाय। हैक नहीं कर पाया तो क्या हुआ कीको? मैं जानता हूँ तुम्हें कैसे रोकना है। वक्त आ गया है किडनैपिंग का। किडनैपिंग कर लो। पीला पिलपिला कद्दू है, टोनी बॉस एक नंबर के बुद्धू है। टोनी का मुक्का यानी हुक्का। दोस्तों, अब रेस में सिर्फ 2 ही सुपर कार्स बची हैं। अरे वाह, सबसे आगे है किको और सुपर स्पीडो और दूसरे नंबर पर है सुपर कार रॉकेट। R7 ब्लिंक हो रही है, कोई खतरे में है। हमें तुरंत जाकर उसे बचाना होगा। लेकिन इसके लिए हमें रेस से बाहर जाना होगा। अगर रेस जीतना और किसी की मदद करने के बीच एक ऑप्शन चुनना पड़े तो हम हमेशा मदद करने वाला ऑप्शन चुनेंगे, है ना सुपर स्पीडो? बिल्कुल ठीक। टैलेंट तो ला लोगे, मगर मुझसे लोमड़ी दिमाग कहाँ से लाओगे? ओह डियर। जीत के इतने करीब आकर किको और सुपर स्पीडो उल्टी दिशा में क्यों जा रहे हैं? मम्मी, जरूर दोनों किसी की हेल्प के लिए जा रहे होंगे। आपने हमें किडनैप करके अच्छा नहीं किया। आप जानते नहीं हमारे टोनी बॉस कितने खतरनाक हैं। एक मुक्का मारेंगे ना तो आपका हुड़ हुड़ हुक्का हो जाएगा। तुम मारोगे हमें मुक्का? मारो। ये दोनों तो मजाक कर रहे हैं। मैं तो छोटा सा प्यारा सा नन्हा सा क्यूट सा टोनी हूँ। गुड आफ्टरनून। ये तो बच्चा है। किडनैपिंग करना रॉन्ग है। आप मेरे फ्रेंड्स को छोड़ दीजिए। बच्चे, ना तो उन्हें छोड़ेंगे बल्कि तुम्हें भी पकड़ लेंगे। पकड़ो इसे। कुछ ही देर में मैं ये रेस आराम से जीत जाऊंगा और मेरी कार बन जाएगी दुनिया की सबसे तेज कार। ये रॉकेट सुपर कार तो रेसिंग ट्रैक में पहुंच भी गई है और किको और सुपर स्पीडो का कोई अता पता ही नहीं।
अंदर आ चुके हैं। अब वो क्या इस रेस को जीत पाते हैं, यही देखना है। हाँ हाँ। सुपर स्पीडो टर्बो स्पीड। किको और सुपर स्पीडो ने ये सुपरकार्स की रेस जीत ली है। हाँ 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 हाँ। मैं सन सिटी का मेयर और अपनी मम्मी का दुलारा सुपर स्पीडो को वर्ल्ड की बेस्ट सुपरकार घोषित करता हूँ। हाँ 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 हाँ। वो सिर्फ बेस्ट सुपर कार नहीं, बेस्ट से भी बेस्ट फ्रेंड है। टेम्पो अन्ना, आपकी पीस हो जा था। टेम्पो अन्ना ने उसको ठीक कर दिया। ऐसे ऐसे ऐसे। टेम्पो अन्ना, इस कप पर आपका भी उतना ही हक है जितना मेरा। लीजिए। नहीं, ये कप मेरा है। ओह डियर। या